यार मैंने तो मेरी जर्नी 8 साल में ही खत्म कर दी ऑफ फ्लाइंग। लेकिन एज पर द रूल्स आप 40 इयर्स तक आराम से फ्लाई कर सकते हो, कोई भी आपको मना नहीं करेगा फ्लाई करने के लिए। लेकिन 40 इयर्स के बाद आपको वॉलंटरी रिटायरमेंट के लिए बोला जाता है। उसमें आपकी मर्जी होती है। इफ यू वांट टू टेक रिटायरमेंट, ब्यूटीफुल। अगर आपको नहीं लेना है रिटायरमेंट, देन यू शुड बी मेडिकली फिट। तो आपके कुछ मेडिकल रूल्स होते हैं जो आप देख सकते हो स्क्रीन पे। सो यही आपके रूल्स हैं। आप 40 साल तक मेडिकल करवाएंगे, फिर 50 साल के जब आप हो जाएंगे आप एवरी ईयर मेडिकल करवाएंगे। सो अगर आप मेडिकली फिट हो आप डेफिनेटली फ्लाई कर सकते हो अंटिल यू लाइक टू। लेकिन मेरी सजेशन से हेल्थ शुड ऑलवेज बी गिवन अ प्रायोरिटी।